Hey guys, how are you? Welcome to GeoMind, and in today's video we will talk about X-ray crystallography. Okay, and X-ray crystallography is a very important topic in various subjects such as mineralogy, molecular biology. Okay, it is also used in medicine to interpret the crystal structures of proteins, DNAs, etc. But since we are a channel focused on geology, we will look into the crystallography as from the perspective of mineralogy. Okay, so if you are a student of geology and geography preparing for GATE, JAM, UPSC, NET, you can subscribe to the channel. Okay, and I have given the link of my Telegram group in the description below. You can join the Telegram group, it's absolutely free, and I post quizzes there. There are some healthy discussions. Okay, and I regularly provide handwritten notes. All right, so if you want, you can join it. Also subscribe to this channel if you haven't subscribed, because subscribing motivates me. All right, so let's start with my name is Swapnil Singh Bist, and first we will look at this question. Okay, this question came in GATE 2020 and it is related to X-ray diffraction, so we will solve this question at the end of the video. Okay, so you will have a strong understanding of the conceptual part. All right, so first we will talk about some brief history of X-ray crystallography. So in 1960s, until about 1960s, the most important methods for identifying minerals were wet chemical analysis, X-ray diffraction, and optical microscopy. Now with time, there are other methods which are more advanced, such as electron beam techniques, okay, scanning, electron microscopy, electron microprobe analysis, this is EMPAB bolte hain, and TEM. Okay, now we will not look into this, this is just for the information purpose. But out of these three methods, chemical analysis is used for compositional definition of crystals. Okay, so composition kaisa hai, chemical analysis chemical composition batata hai, theek hai, but एटॉमिक अरेंजमेंट नहीं बताता. एटॉमिक अरेंजमेंट हमें एक्सरे डिफ्रैक्शन बताता है, तो इसी के बारे में आज पढ़ेंगे कि कैसे एक्सरे डिफ्रैक्शन एटॉमिक अरेंजमेंट को बताता है इनसाइड अ क्रिस्टल. ऑप्टिकल माइक्रोस्कोपी सबको पता है, ऑप्टिकल मिनरोलॉजी जो इंडिविजुअल ग्रेन्स के बारे में बताते हैं, ठीक है. सपोज आई हैव अ सैंपल ऑफ अ पर्टिकुलर रॉक, रॉक क्या होता है, एग्रीगेट ऑफ मिनरल्स होता है, ठीक है. सो इट अलाउज अस टू डिटरमाइन द ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज ऑफ इंडिविजुअल मिनरल ग्रेन्स, ठीक है. सो एक्सरे डिफ्रैक्शन और ऑप्टिकल माइक्रोस्कोपी अभी भी बहुत रिलेवेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है. लेकिन वेट केमिकल एनालिसिस थोड़ा क्रूड मेथड हो चुका है, सो उसकी जगह और चीजों ने ले ली है. अब हम देखते हैं कि एक्सरे क्या है. एक्सरे को सबसे पहले इन्वेंट किसने किया था, तो एक्सरे हमें पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है, और इनको इन्वेंट तो नहीं, सॉरी, डिस्कवर किया था विलियम रॉन्जटन ने. ओके, सो इन 1895 में एक्सरेज को डिस्कवर किया रॉन्जटन ने, एंड इन 1901 ही गॉट द फर्स्ट नोबेल प्राइज इन फिजिक्स फॉर द डिस्कवरी, एंड दिस इज द फर्स्ट फोटोग्राफ ऑफ द एक्सरे. इट इज हिज वाइफ्स हैंड, यू कैन सी हियर द बोन्स एंड द रिंग हियर आई थिंक. ओके, सो आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ एक्सरेज, द टर्निंग पॉइंट इन क्रिस्टलोग्राफी केम इन 1912, and there were some scientists in University of Munich such as Professor Paul von Groth, जो कि crystallographer थे, Wilhelm Rontgen, हम भी पता है कौन थे, and then there were some assistant of these professors such as Max von Loy, Peter Debye, and Frederick N. Nipping. These were the graduate student of Rontgen. So before the X-ray diffraction came, there were only imaginative thinking that the crystals were made up of regular arrangement of atoms, but koi concrete proof nahi tha, fact nahi tha ki crystals were actually the arrangement of atoms, periodic arrangement of atoms. Okay, so crystallographers such as Paul von Groth, Groth claimed that the crystal were built up of periodic arrangement. To yahan pe claimed ko aapko dhyan mein rakhna hai, claim kiya tha lekin proof nahi kiya tha, ठीक है. वैसे समरफील्ड बिलीव करते थे कि एक्स रेज वर वेव लाइक रेडिएशन. तो वॉन लॉय इनमें से क्यूरियस बंदे थे. वॉन लॉय ने क्या किया कि सोचा कि क्या होगा अगर हम एक्स रेज को इंटरैक्ट करेंगे क्रिस्टल्स के साथ,
ओके. सो ही थॉट ऑफ दिस आइडिया. सो व्हाट ही डिड वाज ही केम टू फ्रेडरिक एंड निपिंग एंड दीज टू फ्रेडरिक एंड निपिंग व्हाट दे डिड वर व्हाट दे डिड वाज दे डिड एन एक्सपेरिमेंट ऑन CuSO4 क्रिस्टल. ओके. सो जो ये मॉक्सवन लोही का एक्सपेरिमेंट था ये एक्चुअली जो प्रैक्टिकल किया था ये फ्रेडरिक एंड निपिंग नहीं आता, लेकिन आइडिया तो जो था वो मॉक्सवन लोही का था. ठीक है. सो तभी हम बोलते हैं फ्रेडरिक एट ऑल. तो हुआ क्या था कि ये हमारे यहाँ पे मॉक्सवन लोही जी हैं. ठीक है. सो उन्होंने 1912 में अपने एक्सपेरिमेंट से एस्टैब्लिश किया कि एक्सरेज आर वेव्स एंड क्रिस्टल्स हैव पीरियोडिक अरेंजमेंट, दैट इज लैटिसेस. लैटिस का मतलब क्या है? पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ पॉइंट्स. ओके. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट क्रिस्टल्स, पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ एटम्स. ऑलराइट. एंड ही एक्सपेरिमेंटेड इन CuSO4 क्रिस्टल, जिसको हम चैल्केनथाइट भी बोलते हैं. ऑलराइट. सो ही गॉट द नोबेल प्राइज इन 1914 फॉर his discovery of the diffraction of x-rays by crystals. Right. So this is the first image of the diffraction pattern. Okay. And how it happened? What he did was, there is a beam of incident x-rays. Okay. Here is a crystal of CuSO4 and this is the diffraction pattern he got. Okay. Here is a more illustrated. So why this diffraction pattern is happening? Because as you can see, this diffraction is a regular, is a pattern of periodic points, right? And the crystal has a periodic arrangement of atoms. So that's why it is giving a periodic points here. Okay, periodic pattern here. All right. Now, hum dekhte hain ki diffraction kya hota hai. Theek hai? So diffraction ki definition kya hai? Diffraction occurs when light or other system of waves such as water waves, ठीक है, EM waves, यहाँ पे light का मतलब visible light है, ठीक है, and small moving particles such as atoms, neutrons and electrons which show wave-like properties passes sharp edges or goes through narrow slits, यानी कि openings, the rays are deflected, spread out or you can say they are bent. And produce fringes of light and dark bands. So we have a light ray. It is interacting with a sharp edge or an opening, and it get bends or spread out. So this phenomenon is called diffraction. Okay. So यहाँ पे इस experiment में आप देख रहे हैं, अगर diffraction नहीं होता, so this incident beam must have been only in the this confined region. But you can see here. This is diffracting, this is bending, and this is also showing a pattern. It means that the internal atoms are interacting with the x-rays, and that's why they are seeing this pattern here, spots here. Okay, spots of incident beams. So ye baat rahi hamari Max von Loewy ki experiment ki. So ye kuch basic hai jisme aap dekh sakte hain ki ye unit cell hai, and this is made up of periodic arrangement of atoms. लैटिस और क्रिस्टल में ये अंतर होता है कि लैटिस कहीं भी लागू हो सकता है. लैटिस का मतलब क्या है? पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ एटम्स. ठीक है. क्रिस्टल क्या है? सॉरी, लैटिस का मतलब है पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ पॉइंट्स. ओके, पहले वाले को इग्नोर करो. सो लैटिस का मतलब है पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ पॉइंट्स, क्रिस्टल का मतलब है पीरियोडिक अरेंजमेंट ऑफ एटम्स. ऑलराइट. सो इसके डायमेंशन होते हैं, अपना यूनिट सेल होता है. ठीक है. इसके डायमेंशन होते हैं ए बी एंड सी. अल्फा बीटा एंड गामा आर द एंगल्स. दिस इज वेरी बेसिक. तो अब हम आगे बढ़ते हैं कि वॉन लोई की डिस्कवरी के बाद हमारे दो साइंटिस्ट और आए, विलियम हेनरी ब्रैग यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स एंड लॉरेंस ब्रैग ग्रेजुएट स्टूडेंट एट कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी. ओके. सो दे कोलैबोरेटेड एंड दीज वर फादर सन डुओ. ओके. सो ही वॉज द फादर, ही वॉज द सन. And they collaborated, and what they did was, they were able to interpret the intensity of X-ray diffraction. कि intensity of X-ray diffraction का मतलब क्या है? कि कितना intense diffraction हो रहा है.
ठीक है, उसको उन्होंने रिलेट किया क्रिस्टल स्ट्रक्चर से, पर्टिकुलर क्रिस्टल स्ट्रक्चर से। अब कैसे किया वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, अभी आप इतना ध्यान रख लिए कि इन्होंने किया क्या था। सो ब्रैग ने एक्सरे डिफ्रैक्शन की इंटेंसिटीज को इंटरप्रेट किया एंड वर एबल टू रिलेट देम टू द क्रिस्टल स्ट्रक्चर। एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न डिस्प्ले द इंटरनल सिमेट्री ऑफ क्रिस्टल्स। द ब्रैग एक्सप्लेन्ड द एक्सरे डिफ्रैक्शन एज अ सिलेक्टिव रिफ्लेक्शन ऑफ लैटिस प्लेन। तो ये पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद अगर मैं डिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन में बैक एंड फोर्थ हो रहा हूँ ना, तो आप यहाँ पे ध्यान रख लीजिए कि डिफ्रैक्शन फिनोमिना तो हो रहा है, लेकिन ब्रैग्स ने उसको नाम दिया था सिलेक्टिव रिफ्लेक्शन ऑन लैटिस प्लेन्स। लैटिस प्लेन्स यहाँ पे क्या है, एटॉमिक प्लेन्स है, राइट। सो द फिनोमिना विच इज हैपनिंग इज डिफ्रैक्शन, बट इट लुक्स लाइक दैट द रेज आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम द एटॉमिक प्लेन्स। So he used the diffraction data to determine the unit cell and the crystal structure, first of halite and then of other minerals. So Max von Loewy ने interpret तो ये कर दिया था कि भाई हाँ, crystal के अंदर periodic arrangement होता है और X-rays का diffraction. लेकिन Bragg's ने उसको further advance किया और intensities को relate किया crystal structures, right? So for that they both got Nobel Prize in 1915 for physics, okay, for the services in the analysis of crystal structure by means of X-rays analysis, okay. So ये equation बहुत famous है and lambda is equal to 2e sin theta, and जो मैंने question पहले बताया था वो इसी पे काम करेगा, और एक और other equation है जो already question में दे रखी है। तो ये रही हमारी brief history of X-rays, okay. अब हम बताते हैं कि एक्सरेज क्या होती हैं। एक्सरेज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती हैं, ठीक है, विद वेवलेंथ 0.02 एंगस्ट्रॉम टू 100 एंगस्ट्रॉम, और आपको नैनोमीटर में यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। सो ये हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है। एक्सरेज सिट बिटवीन गामा रेज एंड अल्ट्रावायलेट रेज। अब एक क्वेश्चन जरूर उठता है कि वाई ओनली एक्सरेज, वाई ओनली एक्सरेज आर यूज इन क्रिस्टल्स, वाई नॉट विजिबल रेज, वाई नॉट कॉस्मिक रेज, गामा रेज एटसेट्रा। Answer is because X-rays have wavelength similar to the size of atoms. Atoms का size क्या होता है, angstrom में होता है, ठीक है, and wavelength जो X-rays की होती है वो भी angstrom में होती है, so they become both perfect candidate to interfere, okay? So they are useful to explore within crystals. While visible light जो होती है उनकी radiation बहुत high, wavelength बहुत high होती है, okay? So here is the important formula, energy of X-rays is equal to hc upon lambda or h nu, where you can see the h is Planck constant, frequency, wavelength, velocity of light. Okay, अब हम देखते हैं कि X-rays का generation कैसे होता है, क्योंकि generation से questions काफी पूछे जाते हैं, especially the K alpha and K beta से, ठीक है? So K alpha, K beta क्या होता है? उसको हम अच्छे से समझेंगे अभी. So since X-rays have smaller wavelength than visible light, they have higher energy, obviously. फॉर्मूले में दे सकते हो कि E जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है लैम्डा के, तो जितना ज़्यादा लैम्डा होगा उतना ज़्यादा उसकी उस रेडिएशन की एनर्जी कम होगी, ठीक है ना? तो वैसे ही जो रेडियो वेव्स होती हैं हमारी, उसकी एनर्जी बहुत कम होती है, दैट्स वाई दे आर नॉट हार्मफुल फॉर अस, ठीक है। माइक्रोवेव होती है उसकी एनर्जी थोड़ा ज़्यादा होती है रेडियो वेव्स से, इन्फ्रारेड की और ज़्यादा होती है, अल्ट्रावायलेट की एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है, वैसे एक्सरेज की और ज्यादा होती है, लेकिन वेवलेंथ घटती जा रही है। सो देयर एबिलिटी टू पेनिट्रेट मैटर डिपेंड्स ऑन द डेंसिटी ऑफ द मैटर एंड दस एक्सरेज प्रोवाइड पावरफुल टूल इन मेडिसिन। मेडिसिन में भी हम यूज करते हैं, ऑब्वियसली हमने देखा हुआ एक्सरेज, बोलते हैं एक्सरेज करवा लो, ठीक है, क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक्सरेज कैन पेनिट्रेट, हमारा टिश्यू जो है वो उसको इजिली पेनिट्रेट कर जाती है, लेकिन बोन्स को पेनिट्रेट नहीं करती है, बिकॉज बोन्स की डेंसिटी हाई होती है, लेकिन फ्रैक्चर्स एक्सरे से दिख सकते हैं, बिकॉज फ्रैक्चर्स इन बोन्स हैव डिफरेंट डेंसिटी देन द बोन इटसेल्फ, ओके। तो ये बात रही, थोड़ा ऑफ टॉपिक है लेकिन काफी इंपॉर्टेंट है। सो एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होती है, एक्सरेज आर प्रोड्यूस इन अ डिवाइस कॉल्ड एक्सरे ट्यूब। दिस इज द एक्सरे ट्यूब और दिस इज द मोर इलस्ट्रेटेड वन, ओके। सो व्हाट हैपेंस हियर इज दैट इन सिंपल टर्म्स there is a filament in the X-ray tube, this is the evacuated X-ray tube, okay. So there is a filament of tungsten, okay,
इसको हम कैथोड बोलेंगे, और यहाँ मेटल टारगेट होता है। मेटल टारगेट कॉपर, मॉलिब्डेनम, क्रोमियम, टंगस्टन, आयरन एंड सिल्वर का हो सकता है। ओके, एंड देयर इज अ लार्ज वोल्टेज डिफरेंस बिटवीन टू कैथोड एंड एनोड्स। ओके, अब इलेक्ट्रिक करंट इज रन थ्रू द टंगस्टन फिलामेंट कॉजिंग इट टू ग्लो एंड एमिट इलेक्ट्रॉन्स। सो यहां से इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे, इस पर टकराएंगे। ओके, एंड इलेक्ट्रॉन जब इसके एटम्स के साथ इंटरेक्ट करेंगे, तो इंटरेक्शन के बाद जो फिनोमेना होगा उसको वो एक्सरेज हमें प्रोवाइड करेगा। नाउ एक्सरेज भी डिफरेंट टाइप तरीके की होती है, वो हम अच्छे से देखेंगे कि इसके अंदर फिनोमेना क्या क्या होता है। ठीक है, सो लार्ज वोल्टेज डिफरेंस कॉजेज द इलेक्ट्रॉन्स टू मूव एट हाई वेलोसिटी फ्रॉम द फिलामेंट टू एनोड टारगेट। अपॉन स्ट्राइकिंग द एटम्स इन द टारगेट द इलेक्ट्रॉन्स डिसलॉज इनर सेल इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो अब हम फिनोमेना को देखते हैं कि इसके अंदर फिनोमेना होता गया। लेट से दिस इज द एटम ऑफ अ टारगेट मटीरियल। ओके, दिस इज द एटम ऑफ अ टारगेट मटीरियल। नाउ व्हाट इज हैपनिंग हियर इज दैट इनकमिंग इलेक्ट्रॉन इज कमिंग फ्रॉम द टंगस्टन फिलामेंट एंड इट हैज अ वेरी हाई वेलोसिटी ड्यू टू ह्यूज पोटेंशियल डिफरेंस। ओके, व्हाट इट विल डू इज दैट इट विल डिसलॉज द इनर शेल इलेक्ट्रॉन ऑफ के शेल। के शेल, एल शेल, एम शेल, या आपने सभी ने पढ़ा होगा बोर एटॉमिक मॉडल में। ठीक है, सो के शेल की एनर्जी लो होती है, तो के शेल के इनर इलेक्ट्रॉन को ये डिसलॉज करेगा, राइट? यहाँ पे हमारी वैकेंसी क्रिएट होगी ड्यू टू द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब इस वैकेंसी को फिल करने के लिए हमारे पास दो फिनोमेना होंगे, या तो एल शेल का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो यहाँ जंप करेगा, ठीक है, और वैकेंसी को फिल करेगा। जंप करते हुए जो एक्सरेज निकलेंगी उसको हम बोलेंगे के अल्फा एक्सरेज। ओके, के अल्फा एक्सरेज, राइट? दूसरा फिनोमेना ये हो सकता है कि एम के शेल के इलेक्ट्रॉन जंप करें के शेल को, के शेल में वैकेंसी को फिल करने के लिए। तो हमारे पास जो एक्सरे निकलेंगी वो होगी के बीटा एक्सरेज, राइट? ऐसे ही डिफरेंट शेल के साथ हो सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर एल शेल का इलेक्ट्रॉन डिसलॉज हुआ तो एम सेल का ट्रांजिशन होगा एल सेल में, या एन शेल का ट्रांजिशन होगा एल सेल में, तो उसके केस में हम क्या बोलेंगे, एल अल्फा एल बीटा। एल बीटा इज व्हेन एन शेल ट्रांजिशन टू एल शेल। ठीक है, सो जहां पे एक चीज ध्यान रखनी है कि हमारे पास भाई के अल्फा के बीटा एक्सरेज तो आ चुकी हैं, अब उनकी इंटेंसिटीज देख लेते हैं। ठीक है, दिस इज द के अल्फा, दिस इज द के बीटा। अब यहाँ पे साफ दिख रहा है कि के अल्फा की इंटेंसिटी हाई है के बीटा से। इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है, रेट, किस रेट से एक्सरेज निकल रही है हमारी, यानी कि काउंट्स पर सेकेंड। ओके, CPS, so, किस रेट से निकल रही है, तो K alpha हाई रेट से निकल रही है K beta से। ओके, यू हैव टू रिमेंबर दिस। सो दैट्स व्हाई वी यूज K alpha रेडिएशन एज प्राइमरली सोर्स फॉर एक्सरे डिफ्रैक्शन। ओके, सो फिल्टर इज जनरली यूज टू फिल्टर आउट द लोअर इंटेंसिटी K beta एक्सरेज। अगेन यू कैन लुक एट दिस। सो L alpha मैंने बताया था M shell से K shell पे ट्रांजिशन, एन एल बीटा होगा एन शेल से एम शेल पे ट्रांजिशन। ओके, सॉरी, एल शेल पे ट्रांजिशन। तो एनर्जी के बीटा की हाई होगी, ये आपको ध्यान में रखना है। इंटेंसिटी के अल्फा की हाई होगी, लेकिन एनर्जी के बीटा से कम होगी के अल्फा की। ओके, वेवलेंथ हाई एंड लो। नाउ यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि इंटेंसिटी के अल्फा की हाई क्यों होगी, ये इसका जवाब बहुत कम लोगों के पास रहता है। ओके, वाई के अल्फा हैज हाई इंटेंसिटी देन के बीटा। अगर आपको ये आंसर आता है तो आप कमेंट में नीचे लिख सकते हो पॉज करके। ओके, सो वाई इट हैपन्स इज दैट द फिनोमिना दैट इज द ट्रांजिशन फ्रॉम एल टू के, इसकी पॉसिबिलिटी, इसकी प्रोबेबिलिटी हाई है। द प्रोबेबिलिटी ऑफ एल शेल इलेक्ट्रॉन ऑक्यूपाइंग द वैकेंट के शेल वैकेंसी इज हायर देन द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम एम शेल
ऑक्यूपाइंग द के शेल वैलेंसी वैकेंसी सॉरी ओके सो ये वाला ट्रांजिशन की पॉसिबिलिटी ज्यादा है देन दिस ट्रांजिशन सो दैट्स वाई इसकी इंटेंसिटी हाई है सिंपल है ठीक है और आप अगर आपको इसके बारे में ज्यादा पढ़ना है तो एक फेमस बुक है एक्सरे डिफ्रैक्शन के ऊपर बी डी करडी की ओके बी डी करडी सो इफ यू वॉन्ट दिस बुक आई कैन प्रोवाइड दिस बुक टू यू यू कैन ज्वाइन माई टेलीग्राम ग्रुप एंड रिक्वेस्ट दिस बुक ओके सो आई विल प्रोवाइड इट देयर यू कैन रीड मोर एडवांस टेक्स्ट अबाउट द एक्सरे डिफ्रैक्शन सो वाई द इंटेंसिटी हाई बिकॉज द प्रोबेबिलिटी ऑफ द एल शेल टू के इज मोर देन एम शेल टू के ओके सो यू हैव टू रिमेंबर दिस इन फैशन एनर्जी हाई हेयर लो वेवलेंथ इज देयर हेयर हाई हेयर इज लो सो जो के अल्फा होती है हमारे पास के अल्फा तो मिल चुकी है लेकिन अलग अलग एलिमेंट्स के लिए के अल्फा अलग अलग होती है ऑब्वियसली ठीक है कॉपर के लिए जैसे ज्यादातर कॉपर का यूज होता है तो 1.5418 एंगस्ट्रॉम ऐसे अलग अलग एलिमेंट्स के लिए अलग अलग होती है डिफ्रैक्शन हमने पढ़ लिया अब हम इंट्रैक्शन कर देखते हैं कि भाई एक्सरे तो हमें मिल चुकी है के अल्फा ठीक है So when an X-ray strikes an atom, the wave-like character of the X-ray causes electrons, protons and neutrons to vibrate. Okay? Simple है, इसमें कोई समझाने की ज़रूरत नहीं है. Heavy protons and neutrons vibrate less than the lighter electrons. So lighter electron vibrate ज़्यादा करेंगे. और जब ये electron vibrate करेंगे, तो ये एक secondary radiation छोड़ेंगे. जिनकी wavelength and frequency same होगी that of the incoming beam. Okay? So incoming beam की इनकमिंग एक्सरे की जो रेडिएशन और सॉरी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी होगी उसी के जैसी होगी सेकेंडरी रेडिएशन की वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी इस फिनोमेना को हम बोलेंगे स्कैटरिंग ओके सो डिफ्रैक्शन इसी पे काम करता है सो इंटरफेरेंस ऑफ एक्सरे वेव ठीक है तो ये आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे जो एटम्स है ना वो डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग का काम कर रहे हैं राइट नाउ इंटरफेरेंस की बात करेंगे इंटरफेरेंस यहां पे इंपॉर्टेंट है जब हम ब्रैक्स डिफ्रेक्शन की बात करेंगे सो इंटरफेरेंस क्या होता है दो तरीके का होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ठीक है दोनों की मतलब अगर दो वेव्स हैं दोनों की क्रेस्ट एंड क्रेस्ट मिल रही है तो इंटरफेरेंस कंस्ट्रक्टिव होगा ठीक है और अगर ये ऑड मल्टीपल्स है फेज डिफरेंस अगर ऑड मल्टीपल का है तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा ठीक है So let's talk about diffraction and Bragg's law. So let's talk about X-ray diffraction and Bragg's law. Okay. So since a beam of X-ray consists of bundle of separate waves, the waves can interact with one another. Such interaction is termed interference. Okay. If all the waves in the bundle are in phase का मतलब क्या होता है? कि अगर हमारे पास दो रेज हैं ये एक लेट से दिस इज ए दिस इज बी दोनों का क्रेस्ट एंड ट्रफ अगर मिल रहा है आपस में तो उसको हम बोलेंगे इन फेज ओके द सेम एज बीइंग द इंटीजर बीइंग एन इंटीजर नंबर ऑफ वेवलेंथ आउट ऑफ फेज ठीक है इन फेज का मतलब क्या है क्रेस्ट एंड ट्रफ आपस में मिल रहा है लेकिन अगर ये आउट ऑफ फेज भी होती है यानी कि क्रस्ट एंड ट्रफ थोड़ा इधर होता है लेट्स से समथिंग लाइक दिस ओके अगर लेट्स से कि ये पूरी वेव है तो ये आउट ऑफ फेज है ना यहाँ पे ठीक है सो आउट ऑफ फेज में कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस तब होगा जब एन लैम्डा में एन जो होगा वो इंटीजर होगा ये बात आपको ध्यान में रखनी है ठीक है तो जब n लैम्डा में n इंटीजर होगा ठीक है यानी कि दिस इज द n लैम्डा एंड n हियर इज लेट्स से 1 सो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा राइट द वेव विल इंटरफेयर विद अनदर एंड देयर एम्पलीट्यूड विल ऐड टुगेदर टू प्रोड्यूस रिजल्टेंट वेव दैट इज हाई दैट इज हैज हायर एम्पलीट्यूड द सम ऑफ ऑल द वेव्स आर इन फेज ओके
बहुत बेसिक है। सेकेंड फिनोमेना क्या होगा कि अगर वेव्स आउट ऑफ फेज होती हैं बाय नॉन इंटीजर नंबर ऑफ वेवलेंथ, यानी कि अगर हम एन लैम्डा में एन जो है इस नॉन इंटीजर, अब नॉन इंटीजर क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा, मैथ्स का टॉपिक है और बहुत ही बेसिक टॉपिक है, ठीक है, यानी कि डेसिमल में अगर हम अगर एन है, ठीक है, सो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। और एक्सट्रीम केस में क्या होगा भाई, हमें वेव मिलेगी ही नहीं, वो कब होगा जब वेव आउट ऑफ फेज होगी ऑड मल्टीपल के, ऑड मल्टीपल ऑफ दिस, ये जो इक्वेशन दिख रही है आपको, ठीक है ना, यानी कि अगर ऑड हमारे पास जैसे 3 है, 3 इंटू दिस, तो अगर कुछ ऐसा होता है आउट ऑफ फेज तो वेव्स हमें नहीं मिलेंगी, ओके, कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। सो मैं इसकी बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि डिफ्रैक्शन में इंटरफेरेंस, एक्सरे डिफ्रैक्शन में कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का होना बहुत जरूरी है। कैसे है अब आगे देखेंगे। तो भाई ब्रैग ने बोला था कि सेलेक्टिव रिफ्लेक्शन ऑफ एक्सरेज फ्रॉम द एटॉमिक प्लेन्स, राइट, फिनोमेना क्या हो रहा है, डिफ्रैक्शन हो रहा है, ये आपको ध्यान में रखना अगेन। सो एटम्स इन क्रिस्टल इंटरैक्ट विद एक्सरे, इंटरैक्ट विद एक्सरे इन सच अ वे टू प्रोड्यूस इंटरफेरेंस, द इंटरेक्शन कैन बी थॉट ऑफ इज एटम द क्रिस्टल स्ट्रक्चर रिफ्लेक्ट द वेव्स, बट बिकॉज अ क्रिस्टल स्ट्रक्चर कंसिस्ट ऑफ एन ऑर्डरली अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, द रिफ्लेक्शन अकर फ्रॉम व्हाट अपीयर्स टू बी द प्लेन ऑफ एटम्स, ओके। सो लेट्स इमेजिन एन एक्सरे, हियर इज एन एक्सरे एंटरिंग अ क्रिस्टल विद वन ऑफ दीज प्लेन्स ओरिएंटेड एट एन एंगल थीटा, ओके, सो द एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हियर थीटा, अगेन फिनोमेना इज हैपनिंग डिफ्रैक्शन, बट ब्रैग्स थॉट ऑफ इट एज अ सेलेक्टिव रिफ्लेक्शन, ओके। तो वेव्स इज वेव, हियर इज अ मोनोक्रोमेटिक एक्सरे, इट मींस दैट इट हैज अ सिंगल डिस्क्रीट वेवलेंथ, जिसको हमें जो वेवलेंथ हमें पता है, जनरली कॉपर की यूज होती है 1.5418 एंगस्ट्रॉम। सो टू सच एक्सरेज आर शोन हियर, ठीक है, सो रे वन रे टू, अब ये रे वन रिफ्लेक्ट हो चुकी है, रे टू आएगी दूसरे प्लेन से रिफ्लेक्ट होगी। अब यहाँ पे एक चीज आप नोटिस करेंगे, सेम एंगल्स थीटा से रिफ्लेक्ट हो रही हैं, ठीक है, नाउ रे टू इज ट्रैवलिंग एक्स्ट्रा डिस्टेंस हियर, हाउ मच, सॉरी दिस मच, ओके, ए एंड ए, राइट, यानी कि रे टू जो है 2a डिस्टेंस एक्स्ट्रा ट्रेवल कर रही है, यानी कि 2a आउट ऑफ फेज है, यस। अब अगर रे यहां से निकलती है, सेकेंड रे, इस सेकेंड रे का इंटरफेरेंस रे वन से होगा, या तो कंस्ट्रक्टिव होगा या डिस्ट्रक्टिव होगा, हमें चाहिए एक्सआरडी के लिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, राइट, हमें पता है कि एक्स्ट्रा पाथ ट्रेवल कर रही है रे टू 2a, नाउ 2a इज अ पाथ डिफरेंस या आउट ऑफ फेज, 2a का कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब होगा, जब 2a इज इक्वल टू n लैम्डा एंड n हियर इज द इंटीजर, ठीक है, अब वो पुरानी वाली बात आ गई कि भाई n को इंटीजर होना जरूरी है, यानी कि 1, 2, 3, 4 होल नंबर, ठीक है, देन ओनली द इंटरफेरेंस भी लगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भी लगा। सो फर्स्ट कंडीशन तो ये होगी कि n लैम्डा इज इक्वल टू 2a, a अगेन हियर इज ज्योमेट्री से आप देख रहे हैं, n इंटीजर, n क्या है, इंटीजर है इसमें, ठीक है, अगेन हियर, सो फ्रॉम ट्रिग्नोमेट्री वी कैन फिगर आउट व्हाट द डिस्टेंस 2a इज इन टर्म ऑफ स्पेसिंग d, ठीक है, तो d स्पेसिंग अगेन यहां पे आ चुकी है हमारी, ये एटॉमिक प्लेन है, और ये याद रखिए ये एटॉमिक प्लेन हमारे एच के एल यानी कि मिलर इंडिसेस में होते हैं, ठीक है, एंड दिस एटॉमिक प्लेन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, इसका मतलब ये है कि ये फैमिली ऑफ प्लेन्स हैं, ठीक है, फैमिली ऑफ प्लेन क्या होती है आगे हम समझ लेंगे, ठीक है। अब मैं इसको ट्राइंगल को लेता हूँ, इस ट्राइंगल को ज्योमेट्री से सॉल्व करते हैं थोड़ा, दिस इज डी, दिस इज ए, दिस इज थीटा, ये थीटा यहाँ पे कैसे आया, ये ज्योमेट्री से आया है, ठीक है ना, इसको आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, अगर आपको करना ही है तो आप खुद ज्योमेट्री के जरिए कर सकते हो, ठीक है, मैं इसको समझाऊंगा नहीं। तो a इज इक्वल टू डी साइन थीटा, राइट, साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, a इज इक्वल टू डी साइन थीटा, और 2a इज इक्वल टू 2d साइन थीटा, राइट, n लैम्डा इज इक्वल टू 2d साइन थीटा, तो हमारी ब्रैग्स का लॉ तो आ चुका है हमारा,
ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ से डी स्पेसिंग निकाल सकते हैं अगर हमारे पास थीटा है और लैम्डा है तो। ठीक है, वी कैन ऑल्सो मेजर द एंगल थीटा ऑफ द डिफ्रैक्टेड एक्सेस कमिंग आउट ऑफ द क्रिस्टल्स राइट फ्रॉम द डिफ्रैक्टोमीटर। सो ये बात रही ब्रैग्स लॉ की। अब इन थ्योरी वी कुड रीओरियंट द क्रिस्टल्स सो दैट अनदर एटॉमिक प्लेन इज एक्सपोज्ड राइट। इसको हम अलग तरीके से रीओरियंट कर सकते हैं ताकि भाई कोई दूसरी फैमिली ऑफ प्लेन्स इंटरेक्ट करे एक्सरेज से। ठीक है, लेकिन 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 ऐसे हम अगर रीओरियंट करते रहे ना तो ये बहुत टाइम कंज्यूम हो जाएगा। ठीक है, इन ऑपरेशन टू रीओरियंट द क्रिस्टल, तो इसके लिए हम फास्टर मेथड है पाउडर मेथड। ठीक है, तो पाउडर मेथड का हम भी पढ़ेंगे, पहले हम और मेथड पढ़ लेते हैं। ठीक है, लावी मेथड होता है जिसमें सिंगल क्रिस्टल यूज होता है, रोटेटिंग क्रिस्टल मेथड होता है एंड पाउडर मेथड होता है। तो पाउडर मेथड इज मोस्ट कॉमन। ओके, तो पाउडर मेथड को पढ़ने से पहले हम थोड़ा बेसिक कर लेते हैं यूनिट सेल का और कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज देख लेते हैं। यूनिट सेल क्या होता है, ये होता है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है डी स्पेसिंग निकालने के लिए। तो पहला क्वेश्चन आपने अगर देखा होगा तो उसमें ये दे रखा है राइट। इन दिस क्वेश्चन दिस इज गिवन, दिस इज सेम एज दिस। ओके, दिस सो दिस फॉर्मूला इज यूनिवर्सल फॉर क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम, टेट्रागोनल, ऑर्थोरॉम्बिक। क्रिस्टल सिस्टम सबने पढ़े हैं, ये होते हैं। ठीक है, ये यूनिट सेल होते हैं ना, तो ये आपस में जब पीरियोडिकली अरेंज होंगे तो हमारा क्या मिलेगा, क्यूबिक क्रिस्टल मिलेगा। ये वाला यूनिट सेल होगा तो टेट्रागोनल का क्रिस्टल मिलेगा। ठीक है, ऑर्थोरॉम्बिक का क्रिस्टल मिलेगा। सो ये वाला फॉर्मूला लागू है क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोरॉम्बिक। ओके, फिर हमारा एचकेएल क्या था, एचकेएल हमारा मिरर इंडिसेस है। ठीक है ना, मिरर इंडिसेस आप देख सकते हो यहाँ पे, ब्रीफ रिव्यू करते हैं इसका। ठीक है, आप देख सकते हो दिस प्लेन है, ये प्लेन काट रहा है ए को 3 पे, बी को 2 पे, सी को 2 पे। फिर इसको हम नॉर्मलाइज करते हैं और मिरर इंडिसेस निकालते हैं 2, 3, 3। क्रिस्टलोग्राफर यूज मिरर इंडिसेस HKL टू डिस्क्राइब द प्लेन्स ऑफ एटम इन क्रिस्टल। वी यूज सिंबल डी HKL फॉर द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन HKL प्लेन्स। ओके, सो हियर इज अ सिंगल HKL प्लेन, दैट इज HKL में एच क्या है, 1 है यहाँ पे, के 2 है, ओ 0 है। ठीक है, एज ए फैमिली ऑफ 1, 2 ओ प्लेन। ठीक है, तो ईच पैरेलल टू ईच अदर, तो मैं बात कर रहा था ना फैमिली ऑफ 1, 2 ओ प्लेन। तो इसमें डी 1, 2 क्या है, दोनों प्लेन्स के बीच की स्पेसिंग है। तो यहाँ पे भी डी सेम होगा, यहाँ पे भी डी सेम होगा। ऐसे ही अलग अलग प्लेन्स होते हैं, जैसे 2, 4, 0 प्लेन्स हो जाएगा, ऐसे 3, 4, 0 प्लेन होगा। ठीक है ना, तो ये बात रही यूनिट सेल की। अब हम आगे आते हैं पाउडर डिफ्रैक्शन में। तो हमने क्या कहा था कि भाई अगर हम जैसे पहले रीओरियंट कर रहे थे क्रिस्टल को तो वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, तो इसके लिए हमने पाउडर मेथड ढूंढा है। पाउडर मेथड में क्या होता है, हम मिनरल को ग्राइंड अप कर देते हैं एक फाइन पाउडर में। ठीक है, फिर देयर आर थाउजेंड ऑफ ग्रेन्स इन पाउडर जो रैंडमली, कुछ रैंडमली अरेंज होते हैं, कुछ पैरेलल टू सरफेस होते हैं इन सम ग्रेन्स। ठीक है, तो हमें यहाँ पे ऑलरेडी ओरिएंटेड प्लेन्स मिल जाते हैं। ठीक है ना, बिकॉज प्रॉबिलिटी सबकी हाई रहती है, पैरेलल प्लेन की भी हाई होगी, रैंडमली कुछ रैंडमली अरेंज भी होंगे जैसे कि यहाँ पे रैंडमली अरेंज हैं। ठीक है, फिर हम इंसिडेंट बीम छोड़ते हैं और फिर हमें डिफ्रैक्शन मिलता है। ठीक है, सो ये पाउडर मेथड हो गया। फिर यहाँ पे क्या होता है, पाउडर मेथड में एक्सरे ट्यूब होती है, एक्सरे जाएगी, यहाँ पे हमारा डिटेक्टर लगा होता है। ठीक है, तो ऐसा कुछ होता है, दिस इज द रियल लाइफ इमेज, एक्सरे सोर्स सैंपल, दिस इज द डिटेक्टर। ओके, उसके बाद हमें कुछ ऐसे मिलने को मिलता है, डिफ्रैक्शन कोन मिलने को मिलता है पाउडर डिफ्रैक्शन मेथड में। ठीक है ना, सो ये आपको ध्यान में रखना है कि जो इंसिडेंस और रिफ्लेक्शन के बीच का एंगल होता है ना, वो 2 थीटा यूज करते हैं हम। ठीक है, क्योंकि गोनियोमीटर जो होता है वो 2 थीटा एंगल मेजर करता है। ठीक है, एक्सरे सोर्स 2 थीटा। ओके, सो अब थीटा थीटा
डिफ्रेक्टोमीटर भी आ चुके हैं, ठीक है ना, जो सिर्फ थीटा थीटा को करते हैं, लेकिन जनरली हम टू थीटा यूज करते हैं बिकॉज ओल्डर गोनियोमीटर जो थे वो टू थीटा एंगल ऑब्जर्व करते थे, राइट, बिकॉज एक्सरे सोर्स यहाँ पे है, तो पहले जो हमें पता नहीं था कि भाई ओरिएंट किस तरीके से होता है प्लेन, ठीक है ना, तो हम ज्योमेट्री के जरिए टू थीटा निकाल सकते थे, लेकिन थीटा नहीं निकाल सकते थे, ठीक है, सो ऑब्जर्व हम टू थीटा करते हैं, ऑलराइट, सो हम यहाँ से थीटा निकाल सकते हैं इसके जरिए जो हमें डिफ्रेक्शन कोण मिलता है, तो फिल्म पे ये कुछ ऐसे सर्कुलर टाइप का रीजन दिखेगा एंड थीटा इज इक्वल टू यहाँ पे आर, ठीक है, ये है रेडियस एंड यहाँ से हम थीटा निकाल सकते हैं, ठीक है, सो इट लुक्स समथिंग लाइक दिस, पाउडर सैंपल होता है, डिफेक्टेड बीम्स होती हैं, ओके, और सर्कल्स यूज होते हैं, डिफरेंट सर्कल्स के लिए डिफरेंट आर होगा, सो द इंस्ट्रूमेंट जो गोनियोमीटर होता है ना ये दोनों को रोटेट करता है, एक्सरे ट्यूब को और डिटेक्टर को, ठीक है, द गोनियोमीटर कीप्स ट्रैक्स ऑफ द एंगल थीटा एंड सेंड दिस इंफॉर्मेशन टू अ कंप्यूटर व्हाइल द डिटेक्टर रिकॉर्ड द रेट ऑफ एक्सरेज कमिंग आउट ऑफ द अदर साइड ऑफ सैंपल, तो ये इंटेंसिटी रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है, टू थीटा पे इंटेंसिटी रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है, सिंपल सी बात, आफ्टर अ स्कैन ऑफ सैंपल द एक्सरे इंटेंसिटी कैन बी प्लॉटेड अगेंस्ट द एंगल थीटा यूजुअली रिपोर्टेड एज टू थीटा बिकॉज ऑफ द वे ओल्डर डिफ्रेक्टोमीटर्स वर मेड, ठीक है, तो ये हमारा टू थीटा है और ये इंटेंसिटीज हैं एक्सरे डिफ्रैक्शन की, सो द एंगल टू थीटा फॉर ईच डिफ्रैक्शन पीक कैन बी कन्वर्टेड टू डी स्पेसिंग, ठीक है, तो हमारा डी स्पेसिंग हम यूज कर सकते हैं क्योंकि सपोज दिस यहाँ पे एंगल हमारा क्या है 40 डिग्री है, ठीक है, टू थीटा हमारा 40 डिग्री है, तो थीटा क्या हो जाएगा 20 डिग्री हो जाएगा, मुझे लगता है ग्राफिक टैबलेट लेना ही पड़ेगा, 20 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, अब इस इंटेंसिटी पीक का हम डी निकाल सकते हैं, राइट, फ्रॉम द ब्रैग्स लॉ एच के, तो हम बोल सकते हैं कि भाई एक पर्टिकुलर प्लेन के लिए इंटेंसिटी यहां पे हाई है, राइट, सो वन कैन वर्क आउट द क्रिस्टल स्ट्रक्चर एंड एसोसिएट ईच ऑफ द डिफ्रेक्शन पीक विद अ डिफरेंट एटॉमिक प्लेन इन टर्म्स ऑफ मिलर इंडिसेस, राइट, तो ऐसे हमारा ग्रुप है जॉइंट कमिटी ऑन पाउडर डिफ्रेक्शन जिसने थाउजेंड्स ऑफ मिनरल्स के स्ट्रक्चर के मिनरल क्रिस्टल्स के डिफ्रेक्शन पीक ले रखे हैं, ठीक है ना, एन इज प्लॉटेड अगेंस्ट द टू थीटा, तो जैसे कि फ्लोराइट है, ठीक है, फ्लोराइट में अगर हमारा टू थीटा एंगल 30 के आसपास है, ठीक है, और थीटा क्या हो जाएगा फिर 15 डिग्री हो जाएगा, 15 डिग्री के आसपास हम इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं इस पीक को, राइट, एंड हम डी स्पेसिंग निकाल सकते हैं, राइट, 3.15, और फिर हम फॉर्मूले के जरिए प्लेन को भी निकाल सकते हैं, ओके, हियर इज द बेराइट, दिस 210 211, दीज आर प्लेन्स, सो दीज इंटेंसिटीज प्लॉटिंग ऑफ इंटेंसिटीज विद द टू थीटा सर्व एज अ फिंगरप्रिंट फॉर इंडिविजुअल क्रिस्टल्स, ठीक है, जैसे कि क्वार्ट्ज है ना, तो क्वार्ट्ज का कुछ ऐसा होगा, ठीक है, और वैसे क्रिस्टोब्लाइट है, क्रिस्टोब्लाइट भी क्वार्ट्ज की वैरायटी है, दोनों में अगर हम फील्ड में देखेंगे तो अंतर करना मुश्किल है, लेकिन इनका डिफ्रेक्शन पीक्स अलग अलग होंगी, ठीक है, तो ये बात रही हमारे एक्सरे डिफ्रैक्शन की, सो यहीं पे हमारा एक्सरे डिफ्रैक्शन खत्म होता है, अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है, गेट 2020 का क्वेश्चन है, सो इसमें कह रहा है कि यूनिट सेल ऑफ एन ऑर्थोरोम्बिक मिनरल वॉज कंप्रेस्ड ड्यूरिंग डिफॉर्मेशन फ्रॉम 5 एंगस्ट्रॉम टू 4.5 एंगस्ट्रॉम अलोंग द सी एक्सिस, ठीक, तो पहले हम ऑर्थोरोम्बिक मिनरल का भाई बना देते हैं, ऑर्थोरोम्बिक में क्या होता है, कोई भी डायरेक्शन इक्वल नहीं होता है, ठीक है, ए इज नॉट इक्वल टू बी इज नॉट इक्वल टू सी, लेट्स से दिस एक्सिस इज सी, अब वो बोल रहा कि पहले 5 एंगस्ट्रॉम था, बाद में इन्होंने 4.5 एंगस्ट्रॉम कर दिया, ठीक है, द अदर टू डायमेंशन रिमेनिंग अनअफेक्टेड द एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ द शिफ्ट इन द पोजिशन ऑफ ओ ओ वन पीक, जो ये हमारे पास प्लेन है ओ ओ वन,
एंड दिस एक्स आर डी पैटर्न इज डैश टू थीटा अप टू थ्री डेसिमल प्लेसेस एंड दिस इज द फॉर ऑर्थोरोम्बिक सिस्टम डी कैन बी कैलकुलेट यूजिंग दिस ठीक है और या तो आप वो फॉर्मूला याद कर लीजिए हो सकता है कि भाई अगले क्वेश्चन में आए और ये ना दे ठीक है देन आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए राइट सो दिस इज द फॉर्मूला दिस इज द फॉर्मूला फॉर क्यूबिक टेट्रागोनल एंड ऑर्थोरोम्बिक ये याद रखना इसमें हम अगर हमारे पास प्लेन पता है ठीक है और डायमेंशंस पता है एबीसी तो हम डी निकाल सकते हैं सो अब वो बोल रहा है कि भाई शिफ्ट कितना होगा पीक में तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि भाई वन अपॉन डी हम डी निकालते हैं सबसे पहले ठीक है स्पेस ही निकालते हैं हमारे पास सी एक्सिस है तो हम पहले का निकालेंगे पहले फाइव एंगस्ट्रॉम का निकालेंगे तो एच क्या है यहाँ पे जीरो है के जीरो है तो ये तो जीरो जीरो हो जाएंगे दोनों हमारे पास बचा एल स्क्वायर अपॉन सी स्क्वायर एल क्या है वन है वन का स्क्वायर वन हो जाएगा अपॉन सी स्क्वायर ठीक है सी स्क्वायर इज व्हाट फाइव तो फाइव का स्क्वायर क्या ट्वेंटी फाइव लेकिन यहाँ पे डी स्क्वायर है तो वो अंडर रूट हो जाएगा तो वन अपॉन फाइव हो जाएगा ठीक है ऐसे ही हम वन अपॉन डी निकाल देंगे 4.5 का 1.1 अपॉन 4.5 हमारे पास डी मिल गया टी इज इक्वल टू फाइव डी इज इक्वल टू 4.5 अब हमारे पास डी है हमारे पास लैम्डा वेवलेंथ दे रखी है मैं बोल रहा था ना कि जनरली कॉपर की के अल्फा यूज होती है तो दिस इज द के अल्फा ऑफ कॉपर ठीक है लैम्डा दे रखा है डी हमारे पास मिल चुका है हम थीटा निकाल सकते हैं ठीक है अब हम थीटा कैसे निकालेंगे साइन वर्स लैम्डा अपॉन टू डी करके राइट अब हमारे पास थीटा मिल जाएगा ना तो हम थीटा को याद रखना टू थीटा में कन्वर्ट करना है बिकॉज पीक्स टू थीटा के अगेंस्ट प्लॉट होती है मैंने अभी कहा था तो टू इंटू थीटा करेंगे ना तो हमारे पास 19.728 आ जाएगा एंड 17.238 आ जाएगा दीज आर टू थीटा सो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा 1.989 और ये आंसर है आप चेक कर लेना ओके सो दैट्स इट गाइस फॉर द एक्सरे डिफ्रैक्शन होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी एंड अगर आपने ये एंड तक देखी है तो बहुत अच्छी बात है आपको ये नॉलेज ठीक है एक्सरे डिफ्रैक्शन का पूरा हो चुका होगा अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स लगते हैं डाउट्स क्लियर करने हैं तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए वहाँ हम डाउट्स पूछ सकते हैं ठीक है सो थैंक यू फॉर वॉचिंग प्लीज सब्सक्राइब द चैनल एंड कीप सपोर्टिंग थैंक यू